पानी की गाइस, टंकी के अंदर वीडियो को रहती पूरा है देखिए। एक जिंदा लड़की की देखिए आत्मा इस जो कि टंकी से टंकी के क्या पास निकलता जाने है। वाले हर इंसान को जान से मार देती है। तो ये घटना है अमेरिका की, जहाँ पर रात होते ही इस टंकी से किसी आत्मा की रोने की आवाज आने लगती है और कहा जाता है कि गांव के कुछ छोटे छोटे बच्चे गायब भी हो रहे थे। इसलिए गांव के सभी लोग मिलकर सच्चाई का पता लगाने के लिए इस टंकी के पास जाते हैं। लेकिन तभी गांव वालों के साथ जो हुआ उसे देखकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। लेकिन उससे पहले अगर अभी यहाँ कोई लड़की नाच रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब करते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे प्रभु का नाम भी लिख देना, तुम्हारे आगे का समय अच्छा आएगा। तो इस टंकी के अंदर एक लड़की की